जंगल की वो प्यारी सुबह थी। सूरज की किरणें पेड़ों से छनकर जमीन पर पड़ रही थीं। पंछी चहचहा रहे थे और ठंडी हवा टोमी के कानों को सहला रही थी। टोमी, एक छोटा सा प्यारा कुत्ता, आज फिर जंगल में खेल रहा था। वो बहुत नटखट था। कभी पत्तों के पीछे छुप जाता, तो कभी उछलकर तितली पकड़ने की कोशिश करता। लेकिन टोमी अकेला नहीं था। उसके सबसे अच्छे दोस्त का नाम था जंबो। जंबो था एक विशाल, समझदार और दयालु हाथी। दोनों की दोस्ती जंगल में बहुत मशहूर थी। आज जंबो अपने परिवार से मिलने गया था और टोमी अकेला जंगल में निकल गया था। टोमी ने सोचा, आज थोड़ा अंदर तक चलते हैं, कुछ नया देखने को मिलेगा। वो जंगल के अंदर बढ़ता गया। पेड़ घने होने लगे, सूरज की रोशनी कम हो रही थी, हवा भारी लग रही थी। तभी एक झाड़ी हिली। टोमी रुक गया। उसके कान खड़े हो गए। एक डरावनी आवाज आई। टोमी धीरे से झांका और वो दंग रह गया। झाड़ी के पीछे एक बड़ा भूखा शेर था। उसकी आंखें चमक रही थीं और वो सीधा टोमी को घूर रहा था। टोमी की सांसें रुक गईं। वो पीछे हटना चाहता था, लेकिन उसके पैर कांप रहे थे। शेर धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ रहा था। टोमी ने अचानक हिम्मत की और पीछे मुड़कर दौड़ पड़ा। पेड़ों के बीच से होता हुआ वो भाग रहा था। पीछे शेर पूरे जोर से उसका पीछा कर रहा था। टोमी की सांसें तेज थीं। वो जोर से हाँफ रहा था, लेकिन शेर और नजदीक आ रहा था। अचानक शेर ने छलांग मारी और टोमी की पीठ पर वार किया। टोमी जमीन पर गिर गया। उसके मुंह से चीख निकली, जंबो! उसकी आवाज जंगल में गूंज उठी। टोमी की दर्द भरी चीख जंगल के हर कोने में गूंजी। दूर, बहुत दूर, हाथियों का झुंड था। वहीं था जंबो, अपने परिवार के पास। लेकिन जैसे ही उसने टोमी की आवाज सुनी, उसकी आंखों में गुस्से की चिंगारी जल उठी। यह मेरी दोस्त की पुकार है। एक पल की भी देर न करते हुए जंबो जोर से चिंघाड़ा और दौड़ पड़ा जंगल की ओर। उसकी भारी चाल से जंगल की जमीन कांप उठी। पेड़ झुकने लगे, जानवर रास्ता छोड़ने लगे। जंबो की रफ्तार बिजली जैसी थी। उधर टोमी अब भी जमीन पर पड़ा था। उसके शरीर में दर्द था, सांसें धीमी हो रही थीं। शेर अब उसके बहुत करीब था। तभी एक जोरदार आवाज आई। जाम्बो जंगल तोड़ता हुआ वहां पहुंच गया। उसने देखा, उसका दोस्त टॉमी जमीन पर पड़ा है और एक शेर उस पर झुका हुआ है। जाम्बो ने पूरी ताकत से अपनी सूंड उठाई और गरज उठा, दूर हट जा ओ शेर! शेर चौंक गया। उसने पीछे मुड़कर देखा। उसके सामने खड़ा था एक विशाल, गुस्से से भरा जाम्बो। जाम्बो ने खुद को टोमी के सामने खड़ा कर दिया, जैसे वो कह रहा हो, अब इसके लिए मुझे पार करना होगा। शेर ने दहाड़ मारी और झपट पड़ा। जाम्बो ने जमीन पर जोर से सूंड पटकी। धूल उड़ने लगी। शेर ने पंजा मारा, लेकिन जाम्बो ने अपने विशाल शरीर से उसे रोक दिया। दोनों में जबरदस्त टक्कर शुरू हुई। टोमी झाड़ियों के पीछे से यह सब देख रहा था। उसकी आंखों में डर था, लेकिन अब उसमें उम्मीद भी थी। जाम्बो मुझे बचा लेगा। जाम्बो ने एक बार फिर शेर को जोर से धक्का दिया। शेर थोड़ा पीछे हटा, लेकिन फिर हमला करने दौड़ा। जाम्बो ने इस बार सूंड से शेर को उठाया और उसे दूर फेंक दिया। तड़ाम! शेर जमीन पर गिरा, उठकर घूरा, लेकिन अब उसके चेहरे पर डर था। उसने पीछे मुड़कर भागना शुरू किया। जंगल में उसकी दहाड़ अब एक हार की गूंज बन चुकी थी। जैसे ही शेर भागा, जाम्बो तुरंत टोमी के पास पहुंचा। उसने अपनी सूंड से टोमी को धीरे से उठाया। तू ठीक है मेरे दोस्त? टोमी ने आंखें खोली। उसकी सांसें भारी थीं, लेकिन होठों पर हल्की मुस्कान थी। तू आ गया, मुझे पता था तू जरूर आएगा। जंबो की आंखें भी नम थीं। हमेशा, मैं हमेशा तेरे साथ हूं टोमी। फिर जंबो ने टोमी को अपनी पीठ पर बिठाया और उसे तालाब की ओर ले चला। वहां जाम्बो ने घाव पर पत्तों का लेप लगाया। टोमी दर्द में था, लेकिन उसकी आंखों में अब सुकून था। जंगल के कई जानवर धीरे धीरे वहां आ गए। सभी ने टोमी और जाम्बो को देखा और सबकी आंखों में सम्मान था। एक छोटा सा कुत्ता और एक बड़ा हाथी, लेकिन उनके बीच थी सच्ची दोस्ती। टोमी ने जाम्बो के कान के पास धीरे से कहा, तू सिर्फ मेरा दोस्त नहीं, तू मेरा परिवार है। जंबो मुस्कुराया, और तू मेरी ताकत है। पूरा जंगल ये दृश्य देख रहा था। सबने तालियां बजाई। बच्चे उछलने लगे। परिंदे चहचहा उठे। उस दिन से जंगल में एक परंपरा शुरू हुई।
दोस्ती दिवस। हर साल उस दिन सभी जानवर मिलकर सेलिब्रेट करते हैं कि सच्चा दोस्त वही है जो शेर से भी भिड़ जाए।